सोचो, एक ऐसा पक्षी है जो किसी भी जहरीले सांप को जिंदा निकल जाता है। इसका नाम है ग्रेट कुकुल। यहाँ लोग इसे क्रूजेट भी कहते हैं। ब्लैक बॉडी, ब्राउन बैक और आवाज जो आपने जरूर सुनी होगी, बिल्कुल पहचानने वाली। ये कोई आम पक्षी नहीं है, ये तो सांपों का दुश्मन नंबर 1 है। जहाँ भी सांप दिखे ये पीछे नहीं हटती, सीधा हमला और पूरा निगल जाती है। सिर्फ इतना ही नहीं, खतरनाक कीड़े मकोड़ों को भी ये खा जाती है, जिससे नेचर का बैलेंस बना रहता है। यानी ये दिखने में शांत सही, पर नेचर की साइलेंट शिकारी है, जो दिखती है आम पर करती है काम। ग्रेट कुकुल चिरल स्नेक स्लेयर।